सो वेलकम बैक टू चैनल वन दिस योर द फर्स्ट राइडर होप गाइस डूइंग एब्सोल्युटली फाइन। सो या गाइस फिर से आ गया हूँ एक धमाकेदार वीडियो लेके एंड आज हम लोग घर पे बोर हो रहे थे गाइस, सो इसीलिए सोचा कि क्यों ना कुछ अलग किया जाए बाइक के साथ। सो आज हम लोग स्क्रैम्बलर का साइलेंसर निकाल के साउंड चेक करेंगे, देखते हैं कैसा आता है। एंड ड्यूक का तो ऑलरेडी आपको पता ही होगा ड्यूक का साउंड कैसा आता है। तो ड्यूक का भी साइलेंसर निकाल के हम लोगों ने चलाया बाइक को। सो वो वीडियो आपने अगर नहीं देखा है तो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है, जाके देख सकते हैं। सो या गाइस अभी बिना वक्त गवाए साइलेंसर निकालते हैं बाइक का। ओके, सो इसको निकालने साइलेंसर को निकालने के लिए गाइस यहाँ पर देख सकते हैं ये LN की लगा हुआ है, छोटा सा है, कितना नंबर है वो तो नहीं पता मेरे को, बट आसानी से खुल जाएगा। एउटा खोले नि एउटा मात्र खोले नि, खास मेन साइलेंसर चाहिँ पाएको नि त। सो गाइस एक साइलेंसर निकल चुका है जो कि मेन साइलेंसर है एंड अभी उधर का सिर्फ खोल के पहले साउंड चेक करते हैं, ठीक है। राइट गाइस दूसरा साइलेंसर भी हाथ में आ चुका है, देख सकते हैं। सो राइट गाइस साइलेंसर जो है ना पूरा एकदम निकल चुका है एंड साउंड तो आप लोगों ने सुन ही लिया होगा। सो आज मैं पूरा दिन विदाउट साइलेंसर ही बाइक चलाऊंगा। सो अभी मैं जा रहा हूँ घूम में मेरा कुछ दिन भर का कुछ काम है एंड देन या दिन भर तो यही बाइक लेके घूमना है मेरे को आज। सो थोड़ा सा लुक दिखा देता हूँ, ये देखिए। सो यहाँ पर जो है ना थोड़ा सा स्क्रैच था तो मैंने अपने खुद से ही यहाँ पर स्टिकरिंग किया है। सो कैसा लग रहा है गाइस डू कमेंट डाउन। एंड साइलेंसर निकल के कुछ ऐसा दिख रहा है, देख सकते हैं गाइस। सो गाइस अभी चलते हैं एंड मिलते हैं सीधा बाइक पर। ओके सो राइट अभी निकलते हैं गाइस, थोड़ा सा साउंड चेक करते हैं। वो क्या बात है। मज़ा आ गया गाइस, जो साउंड है ना पूरा एकदम झकास है। पब्लिक रिएक्शन देख रहे हो भाई, बहुत लाउड है गाइस, बहुत लाउड है। लेकिन जो ड्यूक 390 है ड्यूक 390 से थोड़ा सा कम ही है, मतलब ड्यूक का ना क्या मस्त आवाज़ निकलता है और पूरा लाउड निकलता है। एंड उसका भी अगर आपको वीडियो देखना है तो मेरे चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। स्क्रैम्बलर हो SD जावा हजुर साइलेंसर निकालिदिएको साउन्ड कस्तो दुईपट्टिको साइलेंसर निकालिदिएको दुईवटा छ नि त हजुर 334 ठीक छ साउंड है। सो गाइस पहुंच गए हाईवे एंड अभी यहाँ से थोड़ा सा भगाते हैं, थोड़ा सा साउंड का मज़ा लेते हैं। ओ SD एडवेंचर है इधर में। सो ऐसे जब आइडियल जब मैं छोड़ रहा हूँ इसको तब कोई साउंड नहीं है, मतलब एकदम लो साउंड है। बट जब मैं थ्रॉटल मार रहा हूँ ना उसके बाद क्या साउंड निकल रहा है गाइस।
आई होप पुलिस चेकिंग वगैरह ना मिले हमको, क्योंकि ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है अगर कॉप्स वगैरह रहेगा तो। तो गाड़ी में अपना सब्सक्राइबर है जिसको मैं पहचानता हूँ। साउंड तो आप सुन पा रहे होंगे गाइस। थोड़ा और हम लोगों को थोड़ा और बढ़िया रोड मिलता ना, यहाँ से ना पुलिस चेकिंग वगैरह मिल सकता है। थोड़ा सा धीरे चलाना पड़ेगा। साइलेंसर निकाल देखो। ठीक है निकालेको त्यसै कि झारिस कहाँ हो, घरमै छ। गधा साला ह्यान्डल बनायो त, घरमै बनाइदिएको। गधा हेर्नु साइलेन्सर निकालेको ए पहिला त गएर साइलेन्सर लगा कसम यस्तो लातल दिन्छु म। त्यहाँ भद्दा देखिरहेछ खोपको उयो प्रोटोन लगाइहाल। साउन्डै चाहियो भने तँलाई होइन ठिकै छ, ओके छ साउन्ड। साउन्ड ओके छ। साउन्ड चाहियो प्रोटोन लगाइहाल। सब युट्युबमा आउँछ ल योहरू। रियाक्सन दिनु न हल्का हल्का रियाक्सन दिनु न साउन्डको। पहिला त साइलेन्सर हाल्नु पो लाग्यो। यहाँ प्रोटोन हाल तँलाई साउन्ड चाहियो प्रोटोन हाल। ठिकै छ त अन्त। पप्सहरूले क्या हेर्थ्यो अघिमा तँ पाइ देख्थ्यो कि तँ पाइ देख्थ्यो नि त हो त्यसमा जोरबङ्गलामा। पप्सहरूले क्या इन्डिकेटर बन्द गर। इन्डिकेटर बन्द गर। लगायो ल गल्ती राख्यो। ओ दसैँ आउ ल। सॉरी गाइज, अभी ना मैं पहुंच गया हूं घर एंड रास्ते में ना पूरा एकदम बारिश मिल गया था, सो इसीलिए व्लॉग एंड नहीं कर पाया। सो या लास्ट टाइम मैं आप लोगों को बाइक का आवाज़ सुना देता हूं विदाउट साइलेंसर। सो जैसे कि आप देख पा रहे हैं गाइज, अभी तक जो है ना साइलेंसर मैंने लगाया हुआ नहीं है दोनों तरफ का। सो इसमें डुअल एग्जॉस्ट मिलता है जैसे कि आप लोगों को पता है। सो बाइक का साउंड जो है ना मुझे ठीक ठाक ही लगा। ड्यूक से थोड़ा सा कम है क्योंकि ड्यूक पे भी मैंने ये एक्सपेरिमेंट कर चुका हूँ। तो या लास्ट टाइम आप लोगों को एक बार और मैं आवाज़ सुना देता हूँ, ठीक है। ऑलराइट गाइज, अभी ना व्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। सो ऐसे ही गाइज एक्सपेरिमेंटल वीडियोस आते रहेंगे मेरे चैनल पर। सो बाइक में ना गाइज पूरे एकदम मैं एक्सपेरिमेंट वगैरह करता ही रहता हूँ एंड मॉडिफिकेशन वगैरह का भी वीडियो आएगा। सो या वीडियो को इधर ही एंड करते हैं। होप आप लोग अच्छा लगा होगा। So if you like this video, then give it a thumbs up, and if you have some suggestions, then comment down in the comment section below. So bye bye, take care, ride out, ride safe, and go cool, go.